मैं तो इस चक्कर में नहाया भी ना। मगर सावन का पहला सोमवार है, बारिश तो पड़ेगी और मैं बारिश में नहाऊं और जब ही जाकर रोटी खाऊं। मैं तो इस चक्कर में साला भूखा मर गया और हमें क्या पता हमारे यहाँ साला सूखा पड़ गया। अब मैं तो इस होजिया के पानी में ही नहाऊं और अपने घर जाकर रोटी खाऊं। मैं चक्कर में ना पड़ गया। मैं तो सुबह से सांझ तक भूखा मर गया और हमें क्या पता हमारे यहाँ सूखा पड़ गया।